So we'll study corporate law ka revision today. Ekdam comfortable. First six chapters. I'll again repeat. We're not going to study anything new. Kuch naya kyun nahi padhna hai? Because this is whole point of this is revision in the sense that we have to understand. Jo padha hai, we have to stitch all of this together. Ye aapke through and through mein batata hu. Halanki main ye aapke 35 to 40 marks hai. First six chapters. Agar aapne ye cover kar liya hai, jo humne allied mein padha hai. Aap log se baat kar raha hu, Ayushan Kaustubh. You are home almost with 60 to 70 marks through. आपका बहुत छोटा बचता है and you have another 6 months to go. Your comfort level very much increases for the exam. Now, chapter 1 is preliminary. हालांकि मैंने बोला था, ये preliminary लिखा है, but in the real sense, it is not preliminary, it is something else only. Definition section सबसे ज़्यादा important होते है, company law में, because that is the base, that is the foundation in which the law works and entirely it takes it forward. तो ये प्रेलिमिनरी हालांकि जितना भी बोलो उसमें एक अंडरस्टैंडिंग क्या है इसके डेफिनेशंस आपको जैसे कि एसोसिएट कंपनी है तो अभी आपको फील आता है ना वो वोटिंग का क्या बता रहा हूँ सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस क्या है इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनीज एंड अदर मैटर्स इंसिडेंटली याद आता है कुछ भी मैनेज कर लेंगे वहां तक अंदर पढ़ाया था वी गोइंग टू रिवाइज इट एमओए एओए फुल टाइम पास है फाउंडेशन के ऊपर का लेवल बिल्ड करना है अभी ठीक है ना ओके प्रोस्पेक्टस अलॉटमेंट ऑफ सिक्योरिटीज शेल्फ रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस नहीं पढ़ेंगे आज बहुत डिस्कस कर लिया उसके इन अराउंड कैसे आंसर करना है क्या क्वेश्चन है छोटे छोटे पॉइंट्स सब कुछ डिस्कस करना है क्लियर है शेयर कैपिटल एंड डिबेंचर्स बैकवर्ड जाएंगे चैप्टर में क्योंकि पीछे से तुम्हारा कंट्रोल बिल्ड होगा स्टार्टिंग से कंट्रोल है वेरिएशन ऑफ राइट्स पे ज्यादा बात करनी है इसेंशियल कंडीशंस फॉर वेरिएशन ऑफ राइट उस पर ज्यादा बात करनी है बाकी इसमें अपन ने काफी क्लास में बिल्ड किया भार्गवी टेक रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्जेस नहीं एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट्स most mundane most monotonous most annoying chapter but very very important exam point of view institute kya dekhega are chalna easy question hai puch lete hain 4 mark aise mil jayega but halanki this is not at all knowledge point of view I believe this is not going to help you anywhere in life because it is more like a ratta popat but to be very honest exam point of view is very important because 4 mark idhar se they'll steal and they'll make into a random question and give so you have to know exactly what the backward working is सेम गोज फॉर चार्जेस फ्लोटिंग नॉन फ्लोटिंग रिमेंबर दोस चार्जेस में व्हाट वी हैड डन कितने टाइम में इशू करना है पहले मैं बताएगा चार्ज होल्डर क्लियर है ना मैंने पैसा दिया देन दैट कंपनी हैज टू शो देन नहीं है तो रजिस्ट्रार शो मोटो अगर कुछ गलती हुआ है रेक्टिफिकेशन ऑफ चार्जेस बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट हालांकि एक रैंडम क्वेश्चन का रैंडम आंसर है यस और नो रिमेंबर चार्जेस सिक्योर चार्ज अनसिक्योर चार्ज फिक्स्ड फ्लोटिंग क्रिस्टलाइजेशन उसमें इंस्टीट्यूट कुछ तो भी डब्बा वाला क्वेश्चन अगेन पूछेगा क्लैरिटी है ओके नाउ लेट अस स्टार्ट विद प्रीलिमिनरी लेट अस स्टार्ट विद द होल पॉइंट कमेंसमेंट ऑफ दिस एक्ट ये एक्ट 2013 वाला कानून है 1956 टाटा बाय बाय नहीं है अभी सर्टन क्लॉजेज आर देयर बट आपके लिए एट अ स्टूडेंट लेवल व्हाट डू यू नीड टू सी 2013 इज माय एंटायर लॉ which has to be taken forward yes or no okay in 2013 ke kanun mein mujhe ye batao which are the particular set of companies that have to be kept aside which of the particular set of companies which has to be kept aside insurance companies aisa nahi bolna hai in under a certain act insurance companies under insurance act 1999 1938 it is the IRDA 1999 halaki I'm not telling years pe control rakho that's not important but don't write the wrong year rama don't write the wrong year because what happens writing the wrong year is apne pairon pe kuladi you are telling me chal marks katna mere paas bahut marks se pade clear hai kya so insurance act 1938 IRDA insurance regulatory development authority uske baad banking company RBI ka kanun likh do उसके नीचे इलेक्ट्रिसिटी कंपनी इलेक्ट्रिसिटी एक्ट लिख के खत्म कर दो एनी अदर लॉ सरकार बताएगी वो टिक मार्क करूं यहां तक तो ये एक एक्सेप्शन पूल क्रिएट हो गया रिमेंबर इन सर्टेन आगे वाले चैप्टर में भी हमने ये किधर पढ़ा है याद आ रहा है हम जाएंगे उधर बट आपको टिक मार्क करूं क्या ये ओके आफ्टर दैट काइंडली अंडरस्टैंड डेफिनेशन सेक्शन में ओके अ बॉडी कॉर्पोरेट और कंपनी दैट इज इनकॉर्पोरेट ना स्पेसिफाई एफसीआई मैंने बताया था क्या फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया स्पेशल एक्ट के नीचे डिफेंस कंपनीज याद है एक अपन ने फुटनोट में ये देखा था व्हाट डिड वी सी दैट द डिफेंस कंपनीज नीड नॉट फाइल द फाइनेंशियल स्टेटमेंट
टिक मार्क करें. व्हाट वाज द होल पॉइंट? नेशनल सिक्योरिटी. लॉजिकल इट फ्लोज. ओके, आफ्टर विच अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स देख रहे हैं. व्हाट डू वी अंडरस्टैंड बाय अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स? भाई ये गाइडलाइन है. ये क्या बोलते हैं? किस तरीके से एसेट रिकॉर्ड करो, किस तरीके से लाइबिलिटी रिकॉर्ड करो. कहने का मतलब दिस इज योर टूल किट. मैकेनिक का टूल किट है. ये टूल किट तीन जन है रिस्पॉन्सिबल. कौन कौन? सरकार, केंद्रीय सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट. वो प्रिस्क्राइब करेगा, बराबर है. रिकमेंडेशन ICAI और कंसल्टेशन विद NFRA. चलो NFRA के याद आता है फुल फॉर्म? नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी. मैंने एक आपको बताया था ना, ये क्वासाई जुडिशियल अथॉरिटी. हालांकि क्या फंक्शन है किसका? सिविल कोर्ट का. किसका? सिविल कोर्ट का फंक्शन. अभी उधर जाना नहीं है, वो पेज पे जाना नहीं है. मुझे बताओ NFRA के चार ऐसे सिविल कोर्ट फंक्शन. पहली बात तो चार पॉइंट है. इंस्टीट्यूट मस्का पूछेगा यहाँ पे. फीलिंग आ गया? चारों पॉइंट बताओ भार्गवी. फर्स्ट स्टोरी में बात किया था. क्या बात हुई थी? चल तू इधर आ. यू कैन समन. समन मतलब क्या? द NFRA हैज द राइट टू कॉल अपॉन एनी अदर पर्सन एंड एनफोर्स देयर अटेंडेंस. एनफोर्स, समन एंड एनफोर्स. और है क्या? नहीं, समझा ना. बुलाएगा तो आएगा. एनफोर्स, उठा के भी ला सकता है. समन एंड एनफोर्स देयर अटेंडेंस. सेकेंड पॉइंट, आफ्टर एनफोर्सिंग अटेंडेंस क्या करेगा? एडमिनिस्टरिंग ओथ करेगा. अरे ओथ दिया तो रिकॉर्ड एविडेंस. Then he realizes the books, the documents are with him. He can ask and call for that information, books and documents. After which he will record evidence in a commission. Commission में record evidence करेगा और affidavit भी record करता. रट्टा नहीं मारना है, feel लेना है topic का. ये क्या function है? Sir civil court में होता है. शिवाजी नगर court में होगा ये, कोई दिक्कत नहीं है. मगर अगर यह शिवाजी नगर कोर्ट में होगा तो इट इज अ कोर्ट दैट इज इट्स रिगार्डेड एज सिविल कोर्ट. इवन नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी हैज द फंक्शंस. दीज आर द फंक्शंस ऑफ द सिविल कोर्ट अंडर सिविल प्रोसीजर कोड. सर सिविल प्रोसीजर कोड हमने कहाँ पढ़ा है? वी हैव रेड इन सेक्शन 30, 35 और क्या 35, 34, 35 में हमने क्या पढ़ा था? द सिविल लाइबिलिटी टुवर्ड्स द मिसस्टेटमेंट इन प्रोस्पेक्टस. Therefore, it is a civil procedure code only, no. And therefore, 34, which is a criminal penalty, which is a criminal offense, a criminal liability for a prospectus, it is governed under CRPC 1973. Clarity of thought build ho gaya hai. We are trying to stitch. Okay. After which, abhi main ye padhne nahi wala. Clear hai? Associate company. Yaar, ye bahut type ke companies padhe. Small padha. Chalo, small company bata do, limits bata do. Choti company hai, aukaat nahi hai. Kya aukaat hai, bata do. Paid up share capital 50 lakhs. Or ki and. Dekho. Go. Kidhar aaya? Kya likha hai? Sab ki jeebe bahar hai. Aisa kar rahe. Kya re? Samjha? You cannot mess this up. The institute will ask a question on this because this is something that you will, agar aapne na chhati pe bhi likh diya na to bhul jata hai aapne, because this is something that you are not bound to learn and go in life. But now if I ask you civil code functions, you know it. Please try and understand, this is your area. Then aapko trick kar sakta hai institute. Aapko yahan pe exam mein bahut satark hona hai. Clarity hai? 50 paid up share and 2 cr टर्नओवर प्रीसीडिंग टिक मार्क. तो चलो मुझे ये बताओ, ये बात हो गया यहाँ तक? स्मॉल कंपनी, एसोसिएट कंपनी बता क्या है? इज द कंपनी इन विच वोटिंग. तूने डायरेक्ट सिग्निफिकेंट, तूने 20% वोटिंग बोला. 20% वोटिंग तूने कैसे दिमाग में लगाया? वो एक्सप्लेनेशन क्लॉज में दिया, मतलब वो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस को तोड़ा तूने. तो हैज एक कंपनी को दूसरे कंपनी में सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है. टेक दूसरा जॉइंट वेंचर आएगा, सब्सिडरी कंपनी नहीं आएगी. क्लियर है? अब मैं जब जॉइंट वेंचर बोल रहा हूँ तो ये अरेंजमेंट है, अग्रीमेंट है, एक साथ धंधा करने वाली बिजनेस कमर्शियल ट्रांजैक्शन. The understanding is of an arrangement or an agreement of a commercial transaction in between the parties. Clear hai na? This you know. And what is a understanding of a significant influence, Bhargavi? 20% voting right. Clear hai? Theek hai, exam mein manage karenge. Likhna hai. A definition, explanation to the definition. Arey sir, explanation kahan padha hai? Interpretation of statutes ke andar humne ye padha hua hai.
याद आता है. व्हाट इज एन एक्सप्लेनेशन? इट इज एन इंटरनल एड फॉर अ कंस्ट्रक्शन. इंटरनल एड मतलब क्या? इंटरनल एड मतलब दैट एक्सप्लेनेशन इज अ पार्ट ऑफ द बेयर एक्ट. अरे पार्लियामेंट अलग से छापता है क्या? इट इज अ पार्ट ऑफ द बेयर एक्ट, देयरफॉर इट इज एन इंटरनल एड. बेयर एक्ट के अंदर का एड है फॉर द कंस्ट्रक्शन, फॉर द अंडरस्टैंडिंग ऑफ द मीनिंग ऑफ द लॉ. Therefore, internal aid to a interpretation of statute is explanation. Tick mark. Okay, good. Auditing standards. अरे auditing standards पढ़ लिया है. Same like accounting standard. उसके कैसे check करना है वो बताएगा. Okay. Books of accounts. We're not looking into it. It's very very easy. Please try and understand. Company limited by guarantee, limited by shares and control. ऑलवेज रिमेंबर द कंट्रोल का डेफिनेशन आप लोग ने देखा है. इट इज वेरी वास्ट. उसकी वर्डिंग देखो आपने क्या लिखा है. राइट टू अपॉइंट मेजोरिटी ऑफ द डायरेक्टर्स, कंट्रोल द मैनेजमेंट, पॉलिसी डिसीजन इंडिविजुअली और इन कॉन्सर्ट, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली. कहने का क्या मतलब है? द पीपल कैन वर्क टूगेदर. इफ आई वॉन्ट टू मेक अ फ्रॉड एंड आई नो दैट आई एम सेलिंग द शेयर, देन आई एम गोइंग टू गिव इट टू माई HUA, फ्रॉम देयर आई विल गिफ्ट इट टू माई सन, देन टू हिज वाइफ, टू हिज चिल्ड्रेन, दैट इज माई ग्रैंड सन. Then I'll root it. All these people are a part of a larger scheme, a larger device. I have a control making power in their companies, in their individual capacity. Yes or no? We are all acting in concert. In concert matlab kya? Ek saath. Maine haath upar kiya to inhone char ne bhi haath upar kiya. We are all acting together to build that fraud, to build that device, that scheme. Halanki maine aapko case laws bhi dikhaye hue hain is bare mein. Have I shown or no? Wo Jet Airways mein cornering of shares tha. याद आ रहा है? सो दिस इज ऑल कंट्रोल मैकेनिज्म्स था. याद है क्या? तीन स्प्लिट किए थे, एक दो तीन, D1, D2, D3. प्रैक्टिकल एग्जांपल लिया था. क्लियर है? ओके. एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन क्या है? हाउस टॉक. उधर मत देख. हाँ, okay, try and understand. Employee stock option is an option that vests from the company to the employee. Bhai, tu loyalty dikha. Main tere 100 rupees ka share 25 rupees mein dunga. 25 rupees becomes the exercise period, exercise price, and 3 saal loyalty dikha, vesting period. 3 saal tu vesting karega, hamare sath 3 saal kaam kar, 3 saal ke end mein 100 rupees ka maal tere ko 25 rupees de, ye share leke ja. Sir bolta hai paisa nahi hai, 6 mahine baad mere ko paisa milega. 6 months के बाद मुझे ये पैसा मिलेगा. तो what do you mean when it and I say it is 6 months के बाद ये पैसा मिलेगा? ये 6 महीना time है to give you the money. 6 months he has the time to give you the money. If he has 6 months in his pocket to give the money, that is the exercise period. Vesting period, exercise period. Vesting period loyalty दिखाएगा employee company को. एक्सरसाइज पीरियड, चल तेरे पास पैसा नहीं है ना, 6 महीने में पैसा ला के दे, ये शेयर लेके जा. कितना पैसा? 25 रुपीज. एक्सरसाइज प्राइस, दिस इज अ प्री डिटरमाइंड प्राइस. लैंग्वेज ऑफ द लॉ देखो, प्रिटी नॉट कंफ्यूजिंग, टेक्निकल, बट इट्स टू. हिंदी में तो रब फटाफट समझ जाए, इंग्लिश कन्वर्ट करना हालत खराब हो रहा है. व्हाट इज इट? प्री डिटरमाइंड प्राइस हैज बीन गिवन एंड अ पर्टिकुलर ऑप्शन नाउ वेस्ट फ्रॉम द कंपनी टू द एम्प्लॉइज for a particular period of time. The option at all points of time only vests on the completion of the vesting period. Loyalty dikhane ke baad wo option uske jeb mein jayega, uske pehle nahi. Financial statement kya hai? Speed barabar hai? Mere ko slow lag raha hai. Nahi nahi nahi, theek hai. Ha, financial statement kya hai? Of course, ha, balance sheet bolta hai. Ha, ha, sir. हाँ, ये तो कभी नहीं बोलेंगे ना, स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस इन इक्विटी. क्या होता है ध्यान से समझिए. अब ये मार्केट गिरा ना 3000 पॉइंट, गिरा ना 2 दिन पहले, उसमें उछला और 2000 पॉइंट, 5000 इंट्राडे मूवमेंट है. प्लीज ट्राई एंड अंडरस्टैंड, अ लॉट ऑफ पीपल हैव बॉट बल्क में, सो दे आर नॉट बाइंग वन और टू शेयर, अपने गरीब जैसा नहीं, दे आर बाइंग अ सब्सटेंशियल स्टेक इन द कंपनी. इफ अ पर्टिकुलर लिस्टेड कंपनी में द स्टेक राइजेस, big investor comes in, that has to be reported in the financial statement. तो उनको क्या दिख के आता है? किसी ने statement of changes in equity, कल तक तो भाई ये नहीं था, राकेश झुनझुनवाला, कल तक 1% ही था या कुछ भी शेयर नहीं थे, आज 3% है,
मतलब अ बिग गाय, अ बिग इन्वेस्टर हैज कम, दिस इज अ पार्ट ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट, दिस विल हेल्प द प्राइस टू इम्प्रूव इन द स्टॉक मार्केट. एंड हालांकि दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट्स टू अंडरस्टैंड कौन कितना इन्फ्लुएंस कर रहा है. अगर पता चला अ पर्टिकुलर बिग मैन इज कमिंग इन, अंबानी और यू हैव बिरला कमिंग इन टू अ कंपनी एंड दे आर बाइंग स्टेक ऑफ 10%, 12%, कल कुछ नहीं था एंड दे आर बाइंग टूडे 10%, रिफ्लेक्ट हो जाएगा. अपने को आके बोलने वाला है क्या, अपना बेस्ट फ्रेंड है क्या, बोलेगा अरे बॉस आई हैव बॉट सो मच इन दिस कंपनी? नो, बट इट इज दिस इन्फॉर्मेशन दैट कम्स टू द शेयर होल्डर्स इन द दिस इज अ पार्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट. याद आता है, पढ़ा था सेक्शन 134, थोड़ा आगे लेके जा रहा हूँ बट कोरिलेट करो भाई. ये किसके लिए बना था? फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएंगे उसमें और क्या घुसेड़ना है? इसको ऑडिटेड होना चाहिए, ऑडिट रिपोर्ट आ गया, डायरेक्टर्स रिपोर्ट आ गया, डायरेक्टर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेटमेंट आ गया. इसका पैकेज बनाया, अच्छे प्लास्टिक बैग में डाला, ठप्पा मारा, शेयर होल्डर के घर पे पहुंचाया, शेयर होल्डर लेके आता है एजीएम के दिन, इसको क्या करेगा? अप्रूव करेगा. याद है तो ये वाली इन्फॉर्मेशन शेयर होल्डर तक पहुंचेगी. तो मेरा जैसा आदमी अगर बिरला भी आने वाला उधर, तो मैं सिर्फ उसको देखने जाऊंगा बिकॉज मेरे को मालूम है इसमें पैसा है अभी, बिकॉज अ बिग गाय हैज कम इन टू द वेंचर. आई विल अंडरस्टैंडिंग वाई प्रैक्टिकल पॉइंट भी लो, हाँ, जस्ट नॉट मार्क्स ओरिएंटेड, प्लीज ट्राई एंड फील द सब्जेक्ट. ओके, आफ्टर दैट एक प्रोवाइजो है, मैंने बाजू में आपको लिखा है एमसीक्यू. हाँ, याद आता है क्या? 1% कंपनी स्मॉल डॉर्मेंट डज नॉट हैव टू मेक कैश फ्लो. हमने ये अकाउंट्स में भी पढ़ाया आगे, समझा? तो रिपीटेशन देखा लेवल, याद आता है? क्यों नहीं बनाएंगे? और उनके पास क्या पैसा है? 1% कंपनी क्या कैश फ्लो बनाएगा? 10 रुपए है, 10 रुपए क्या खत्म? व्हाई आई एम ट्राइंग टू से अ कैश फ्लो स्टेटमेंट इज अ स्टेटमेंट विच प्रैक्टिकल एंड समझो. अ कैश फ्लो स्टेटमेंट इज अ स्टेटमेंट विच हैज अ लॉट ऑफ इनिटिग्रिटी, अ लॉट ऑफ टेक्निकलिटी, अ लॉट ऑफ थॉट थिंकिंग. अरे भाई ये छोटी कंपनी है, डॉर्मेंट है, बंद है, इसमें क्या कैश फ्लो रहेगा? 1% कंपनी छोटी है, स्मॉल कंपनी, तो व्हाई ट्रबल देम विद अ कैश फ्लो? बैलेंस शीट पीएनएल क्लोज करो चैप्टर, ट्राई एंड अंडरस्टैंड. ओके, फ्री रिजर्व्स, जस्ट रीड इट, आर अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिविडेंड. चलो लॉजिक बनाते हैं, डिविडेंड तक जाएंगे, रिविजन ऐसे ही करना है. डिविडेंड कौन सा सेक्शन है? 123. क्या है? डिक्लेयर करेंगे, पे करेंगे डिविडेंड, कितने दिन में? 30 दिन में. नहीं किया तो एक सेकेंड, 127 जाएंगे पेनल्टी, समझ रहे हैं? 30 मैंने डिक्लेयर किया आज डिविडेंड, 5 दिन में मुझे एक सेपरेट अकाउंट में डालना है. प्राइवेट बैंक चलेगा? शेड्यूल बैंक. क्यों? क्योंकि उसमें सिक्योर है और हम गद्दार लोग हैं, सिंपल. अब वो चला गया वहाँ पे, वहाँ से वो पैसा छूटेगा आपके पॉकेट में, आप शेयर होल्डर हो. हाँ, ज़्यादा फीलिंग लेके हो मत आओ, ज़्यादा डिविडेंड नहीं दे रहा आपको. 30 डेज में आपके खाते में डिविडेंड आ जाना चाहिए. अगर आपके खाते में 30 डेज में डिविडेंड आ जाना चाहिए और वो पैसा आपके खाते में नहीं पहुँचा है, तो आप लोग मेरे को क्या बोलोगे? भैया 18% से दो इंटरेस्ट रेट डिफॉल्ट ऑफ द कंपनी एंड 1000 रुपीज पर डे. ये मैंने आपको बोला था तभी, लर्न क्यों करना है? बिकॉज इंस्टीट्यूट इस पे डबल टिक करता है और अपने को रेड टिक चाहिए. करेक्ट? फील. ओके, 123 डिक्लेरेशन ऑफ डिविडेंड. फ्री रिजर्व में से कर सकते हैं तो मेरे को बता, सिक्योरिटी प्रीमियम से डिविडेंड दे सकता है क्या आयुष? क्यों नहीं दे सकता है? क्योंकि सिक्योरिटी प्रीमियम का एप्लीकेशन अलाउ नहीं करता है. लॉजिक बता दिए थे, कार्व आउट हो रहा है, 123 के नीचे डिक्लेयर भी किया और पेमेंट देना है. 30 दिन, 5 दिन में दूसरे अकाउंट में, 30 दिन में खाते में पहुंचना चाहिए. अगर 30 दिन में सर खाते में चले जाना चाहिए और वहां तक उतना पैसा अगर नहीं पहुंचा है और किसी ने क्लेम नहीं किया है, तो वहां से कितने दिन में चला जाना चाहिए अनपेड डिविडेंड अकाउंट? क्लियर है? वहां पे कितने साल वो सड़ेगा? 7 दिन में पहुंचने के बाद 7 साल उधर कैद है. और वहां से किधर जाएगा? इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोटेक्शन फंड. क्लियर? डिविडेंड का कुछ कुछ टिक करूं, वहां तक नहीं जाना है बट रिवाइज होते आ रहा है, तो एक और छोटा बॉम्ब फोड़ दूं, इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोटेक्शन फंड, लास्ट में पैसा वहां जाएगा. तो वहां और कौन कौन सा पैसा जा सकता है? मच्योर डिबेंचर्स, डिबेंचर मच्योर हो गए और उसका पैसा लिया नहीं है तो वो पैसा जा सकता है. अरे डिपॉजिट्स मच्योर हो गए बट सामने वाला लेने नहीं आया, कंपनी का पैसा नहीं है. अरे डिबेंचर आपके मच्योर हो गए कंपनी, अब तुम पैसा किसी को दो या मत दो, तुम्हारा नहीं है, वो इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोटेक्शन फंड में जाएगा. ग्रांट भी जाएगा केंद्रीय सरकार, हाँ रमा आपका फेवरेट, सेंट्रल गवर्नमेंट और लोकल अथॉरिटी, वहां पे जाएगा. डोनेशन भी,
याद आता है, उनकी इन्वेस्टमेंट्स के उससे कुछ इंटरेस्ट या पैसा कमाया इनकम वो भी जाएगा। हाँ इधर कुछ इधर क्वेश्चन आ सकता है, टिक मार्क करूँ। चलो बैक आ जाओ डेफिनेशंस पे। प्रोविजो देखो, प्रोविजो क्या लिखा है यार, वो अनरियलाइजेशन रीवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स वो सब नहीं आएगा फ्री रिजर्व में। टिक मार्क करो, याद है बायबैक में देखा था, देखा था ना बायबैक कौन क्या रहता है। बायबैक बायबैक इज ऑल्टरेशन ऑफ कैपिटल और शेयर कैपिटल रिडक्शन है, रिडक्शन है, इतना टाइम मत लो, रिडक्शन है सेक्शन 68। तो यार अगर मैं कुछ रिडक्शन करना है बायबैक में तो मुझे हालांकि क्या करना पड़ेगा। एक सेकंड आगे चले जाते हैं, सर क्या कर रहे हो, इधर तो आप टॉपिक वन पे हो, प्रिलिमिनरी में से पूरा चैप्टर पढ़ाओगे, करेक्ट। तो ये प्रिलिमिनरी नहीं है, ये फाउंडेशन है आपका, इसमें से पूरा चैप्टर कंट्रोल हो सकता है। इट इज ओनली इफ यू रीड चैप्टर वन क्लियरली ना, एज गुड एज यू फिनिश द टॉपिक, बिकॉज इट इज दिस चैप्टर ओनली दैट विल डिटरमाइन व्हाट डेफिनेशंस एंड हाउ दे फ्लो। अगेन आई विल रिपीट, हॉलमार्क ऑफ अ गुड स्टूडेंट इज नोइंग व्हाट इज फ्लोइंग थ्रू व्हाट, whether it reflection marks tomorrow or not that's okay, damn it, but the hallmark is you should know what is flowing through what. We're coming again at reduction of share capital, we're going at section 68, we're saying boss I want to buy back my shares, buy back matlab kya tha, share wapis lenga, paisa denga kisko, shareholder ko, double tick, next point, kitna paisa de sakta hai main, bhai kaise de sakta hu, AOMOA hona hi chahiye, sabse favorite स्पेशल रेजोल्यूशन, अगर वो पास नहीं हुआ देन इन दैट केस ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन है, अगर 10% से नीचे है, 10% मतलब 100 करोड़ का बाहर कैपिटल और 10 करोड़ ही हम बायबैक कर रहे हैं, क्लियर है। 10% हो गया ना वो, तो उस टाइम पे बोर्ड मीटिंग करेंगे, उसके बाद क्वांटम 25% ऑफ पेड अप शेयर कैपिटल फ्री रिजर्व, बट फ्री रिजर्व में क्या पकड़ेंगे, सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट, उसका लॉजिक बता दिए है, क्लियर है। मगर सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट से आप डिविडेंड नहीं दे सकते, ये आपको एक सेक्शन बोलता है, एक सेक्शन ये बोलता है फ्री रिजर्व से आप डिविडेंड दे सकते हो, और एक सेक्शन बोलता है बायबैक की परसेंटेज काउंटिंग 25% करते समय आपको फ्री रिजर्व को और पेड अप शेयर कैपिटल का 25 लेना है, और वो फ्री रिजर्व में चुपके से आपको सिक्योरिटी प्रीमियम डालना है। तीनों का लॉजिक अलग है और तीनों का लॉजिक मैंने बता दिया है, वापिस रिपीट करता हूँ। इन योर फ्री रिजर्व इन योर डिक्लेयरिंग डिविडेंड, वो आप ही का पैसा आपको मिल रहा है, therefore free reserves can be used for dividend. Tick mark. दूसरा, security premium account से dividend नहीं दे सकते, because ये premium का पैसा है, उससे कुछ specific activity कर सकते हो। Tick mark. मगर buyback का calculation, restrictive calculation, 25% के ऊपर ज्यादा पैर मत फुलाओ, हाँ ज्यादा enjoyment, ज्यादा चादर जितना है ना उतना ही फैलो, मतलब 25% has to be restrictive, but 25% of what? जो आपका पैसा है, अरे फ्री रिजर्व भी मेरा पैसा और therefore उसमें सिक्योरिटी प्रीमियम भी पकड़ेंगे, क्योंकि वो भी मेरा ही पैसा है, मेरा मतलब शेयर होल्डर का, क्लियर, ओके गुड। नाउ गवर्नमेंट कंपनी नहीं सिखा रहा हूँ, रिवाइज भी नहीं कर रहे हम, होल्डिंग और सब्सिडरी साइड में रखो, अभी तक किधर अड़चन आई नहीं है। चलो KMP बता दो क्या है, फुल फॉर्म नहीं, हाँ नहीं तो तुम फुल फॉर्म ही बताते हर बार, बताओ क्या चार्टर्ड अकाउंटेंट, किधर है किधर है, डस्टर दे डस्टर दो, मारू रमा चार्टर्ड अकाउंटेंट, नहीं नहीं मैंने लॉजिक क्या बताया था, भार्गव ही बताएगी। चलो टेक और की एंड, अरे और है क्या, और सीईओ, हाँ मैनेजिंग डायरेक्टर है, अरे आपका सीईओ है, चीफ एग्जीक्यूटिंग या एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बोलेंगे, ठीक है। अब वो एग्जीक्यूट कर रहा है ना फंक्शन, तो मैनेजर भी एग्जीक्यूट ही कर रहा है फंक्शन, तो और मैनेजर, और मैनेजिंग डायरेक्टर का टाइम पास करना है क्या, मैनेजिंग डायरेक्टर दैट इज एट ऑन और फंक्शन, मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ और मैनेजर। सेकेंड पॉइंट एंड वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, सीएस सीएफए, करेक्ट है क्या, क्लियर करें, और क्या था, होल टाइम डायरेक्टर और एनी अदर ऑफिसर दैट इज अपॉइंटेड। चार्टर्ड अकाउंटेंट है, नहीं है, बट चार्टर्ड अकाउंटेंट को क्या आप इंटरनल ऑडिटर बना सकते हो, बना सकते हो, बना सकते हो, सेक्शन 138 के नीचे उसको भी बना सकते हैं, वो वाली फीलिंग मैंने आप तक पहले दिन तक पहुंचा दी थी, प्रोफेशनल है या नहीं है कोई चलेगा। स्टैट्यूटरी ऑडिटर ऑफकोर्स चार्टर्ड अकाउंटेंट बनते हैं, वो भी प्रैक्टिस है। टिक मार्क, हाँ आप रमा आपके वो
पॉइंट को देन वी विल टेक इट टू द लॉजिकल एंड सो दैट आप ऐसा नहीं फील करेंगे कि नहीं नहीं अलग नहीं. इफ यू आर इवन मेकिंग अ मिस्टेक नो वो कहाँ जुड़ता है वो समझने की कोशिश करो. ओके नाउ मेंबर बता दो, तीन पॉइंट्स है इसमें मेंबर में, समझ गया ना. इंस्टीट्यूट सवाल पूछ सकता है, मेंबर क्या है एक बार मेरे को बोलो. सब्सक्राइबर टू द मेमोरेंडम, यार ऐसा क्यों लिखा है, क्योंकि स्टार्टिंग कॉन्स्टिट्यूशनल डॉक्यूमेंट्स आपके एमओए हुए हैं तो उसको सब्सक्राइब करते समय ये हो सकता है. सेकंड, एवरी अदर पर्सन हु अग्रीज इन राइटिंग एंड उसका नाम किधर जा रहा है, रजिस्टर ऑफ मेंबर्स, रजिस्ट्रार ऑफ मेंबर्स मत करके आना, वैसा कोई है ही नहीं. हाँ मेरा जैसा आदमी रहेगा तो पूरा पेज काटेगा. हाँ रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में. और लास्ट क्या है, होल्डिंग शेयर्स, डुअल कैपेसिटी, शेयर होल्डर मेंबर, क्लैरिटी ऑफ थॉट है. हालांकि द डुअल कैपेसिटी जो है, शेयर होल्डर इज अ मेंबर, नॉर्मल केस में हम सब होते हैं. क्लियर है, टिक मार्क, सब्सक्राइब टू द मेमोरेंडम, नाम रहना चाहिए रजिस्टर में, और तीसरा क्या है, शेयर होल्डर होना चाहिए. ये किसके लिए पढ़े, ही हु होल्ड्स शेयर्स, किसके लिए पढ़े, किसके लिए पढ़े, मेंबर कौन है ऑफ अ कंपनी, लिमिटेड बाय शेयर्स और लिमिटेड बाय गारंटी, जो भी है. क्लियर है, ओके. प्राइवेट कंपनी आ जाओ, बताया था क्या. हाँ आई थिंक इट्स टू सिंपल फॉर अस टू इवन वेस्ट टाइम. वन सेकेंड वेट, ओ वी हैवंट डिस्कस दिस सिंस अ लॉन्ग टाइम, दैट पॉइंट ऑफ रिलेटेड पार्टी, रिमेंबर, पब्लिक एट द हेल्म एंड प्राइवेट बिलो एंड दिस एंड दैट, वी हैड डन नॉनसेंस. हाँ Remember, some stupid notification was there. We had to study that. And how we have done it is, remember है क्या? याद आ जाएगा? The way that we had linked it in our thought process. भार्गवी कुछ बत्ती जल रहा है ना? आवाज, आयुष, हाँ? जाके वापस क्रिकेट खेलना इसके बाद. Actually, honestly बोल रहा हूँ. Don't worry. Okay. One second. What is a promoter? रमा. अभी इनका देखो मस्त definition देंगे. Tick mark, significant influence on the company. Is identified in the prospectus. Annual return. Perfect, perfect. Tick, double tick. Annual return mein naam hai, prospectus mein naam hai. Or, according to his directions, according to his advice, according to his instructions. Basically, policy making hai, decision making hai. Management is accustomed to work, accustomed to act is the word. Clear hai? Advice, directions, instructions, controls the affairs of the company. Matlab kya? I being a director of a subsidiary of a holding company, I am controlling the partner of a partnership firm. Alag body hai. But he happens to be the partner because he is my son's son. He is my grandson. Now because that relative mein phas gaya, plus the control mechanism, हाँ ठीक है ना. एंड इन दैट माई डेड वाइफ दैट इज हिज ग्रैंड मदर हैड अ राइट. ट्राई एंड अंडरस्टैंड ऑल ऑफ दीज आर वेज, दीज आर फैमिली अरेंजमेंट्स. सो यू हैव टू लुक एट इट वेरी प्रैक्टिकली एज टू किस में क्या फंस रहा है. क्लियर है क्या, टिक मार्क करूँ यहाँ तक. ओके प्रोस्पेक्टस ठीक है, रिलेटेड पार्टी है. वन सेकेंड, हाँ जस्ट म्यूट कर दो ना फोन को. Who is calling though? Just give it. One second. आप लोग को ब्रेक लेना है क्या? Let's start again. हाँ prospectus पढ़ लिया है. I believe we know what this is. We've been studying this. Shell prospectus. उधर मत देख मेरे दोस्त, यहाँ देख. पब्लिक कंपनी, इट इज नॉट अ प्राइवेट कंपनी, फलाना डिंका, वट एवर टाइम पर रैंडम. रिलेटेड पार्टी समझ गया क्या, दैट लॉन्ग लिस्ट. हालांकि प्रैक्टिकल एग्जांपल आ सकता है इसमें से, एंड आई हैव एक्सप्लेन्ड एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम व्हाट ऑल द हेड्स आर इन अ रिलेटेड पार्टी. रिमेंबर वी हैव इवन डन अलॉन्ग विद हिज रिलेटिव्स, ही इज होल्डिंग नॉट मोर देन 2% ऑफ पेड अप शेयर कैपिटल. ये बात बता दिया, रिलेटेड पार्टी अ पब्लिक कंपनी विच अ डायरेक्टर मैनेजर इज अ डायरेक्टर एंड होल्ड्स विद हिज रिलेटिव मोर देन 2% ऑफ इट्स पेड अप शेयर कैपिटल. इंटरलिंकिंग थ्रू द 2% पेड अप शेयर कैपिटल. एक कंपनी दूसरे में कैसा होल्डिंग है, वो डायरेक्टर कैसा रिलेटेड हो जाएगा अगर वो होल्ड कर रहा है.
आर रिलेटेड की स्पाउस, उसके बच्चे, उसके पेरेंट्स, टूगेदर वी आर होल्डिंग 2% से ज्यादा, देन इन दैट केस वी आर रिलेटेड, वी आर रिलेटेड विथ रेफरेंस टू अ कंपनी, अनदर कंपनी इन विच अ डायरेक्टर मैनेजर, मैनेजर इज अ डायरेक्टर एंड होल्ड, एक कंपनी में भार्गवी लिमिटेड एंड आयुष लिमिटेड इज देयर, और आयुष लिमिटेड का डायरेक्टर मैं हूँ. नाउ सिंस आई एम डायरेक्टर ऑफ आयुष लिमिटेड एंड भार्गवी लिमिटेड में देर इज अ होल्डिंग, देन इन दैट केस द रिलेशनशिप इज एस्टैब्लिश. समझता है क्या? इट इज अ रेफरेंस बिटवीन टू कंपनी. क्लियर है? यस और नो? रिलेटेड पार्टी विद रेफरेंस टू अ कंपनी मीन अ पब्लिक कंपनी इन विच अ डायरेक्टर मैनेजर इज अ डायरेक्टर एंड होल्ड्स अलोंग विद हिज रिलेटिव इन दैट कंपनी ऑफ कोर्स मोर देन 2% ऑफ द पेड अप शेयर कैपिटल. क्लियर है? लॉजिक है? मैम आपका फोन ना, फोन वहाँ लेने कोई दिक्कत नहीं, वो अभी जस्ट किसने कॉल आया था इसलिए बोलो. हाँ, नाउ रिमेंबर वी वर जस्ट स्टडिंग एनी बॉडी कॉर्पोरेट विच इज अ होल्डिंग सब्सिडी एसोसिएट ऑफ सच कंपनी. मैंने चेन बनाया था, होल्डिंग, उसके नीचे सब्सिडरी, सब्सिडरी के नीचे एसोसिएट, जो भी है. अ सब्सिडरी ऑफ अ होल्डिंग टू विच इट इज ऑल्सो अ सब्सिडरी, S1, S2, S3, याद है? वर्टिकल होल्डिंग था. इन्वेस्टिंग और अ वेंचरर कंपनी बता दिए है. क्लैरिटी ऑफ थॉट है. नेक्स्ट पेज पे आ जाओ. प्राइवेट कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है, ए बी ऊपर भी प्राइवेट है. तो जस्ट बिकॉज दे आर, दे विल नॉट बिकम रिलेटेड पार्टी थ्रू दिस. एट दिस अपर वन, प्राइवेट कंपनी, प्राइवेट कंपनी, द पब्लिक कंपनी, ए प्राइवेट, बी इज प्राइवेट. होल्डिंग कंपनी का ए जो प्राइवेट है सब्सिडरी है, बी जो प्राइवेट है वो होल्डिंग की सब्सिडरी है. प्लीज ट्राई एंड अंडरस्टैंड, द एग्जेम्पशन इज नॉट देयर फॉर सच सॉर्ट ऑफ एन अरेंजमेंट. ऊपर की जो होल्डिंग है वो पब्लिक है. ए इज प्राइवेट, बी इज प्राइवेट, ए प्राइवेट, बी प्राइवेट, रिलेटेड. टिक मार. सेकेंड सिनारियो, ए प्राइवेट, बी प्राइवेट, होल्डिंग है, दैट ऑल्सो इज प्राइवेट. But just because of this holding, A private will not become a related party of B private. Clear है? It is this holding का जो color है, उसके ऊपर जो निशान है, उसके ऊपर जो understanding है, whether that is public or private, इनके through A जो already private है और B जो already private है, उनका relation for this section determine होगा. अगर ये determine हो गया तो section 188 के नीचे related party transaction में आपको आना पड़ेगा. टिक मार्क. यस और नो? अभी रिलेटिव मेंबर्स ऑफ एन HUF बता दिए थे ना, को पास डेड आदमी है, उसका बच्चा है, अनबॉर्न चाइल्ड ऑल्सो इन द वूम गेट्स अ राइट आफ्टर द 2005 अमेंडमेंट, इवन द गर्ल हैज अ राइट. क्लियर है ना? ओके. वो शेयर का डेफिनेशन देखो, मींस अ शेयर इन द शेयर कैपिटल ऑफ अ कंपनी एंड इंक्लूड स्टॉक. रिमेंबर आई हैव एक्सप्लेन दिस टू यू, मींस एंड इंक्लूड्स, इंक्लूसिव. इंक्लूसिव डेफिनेशन मतलब क्या? नाइट ग्लेयर याद आता है क्या? सेम कैटेगरी. ओए वो कैट डॉग शीप वाला जो एग्जांपल है ना, वो रूल ऑफ एजिज्म जेनरेट है. इट इज द सेम क्लास, इट इज द सेम जीनस. विल कम देयर, डोंट वरी. एटलीस्ट आई एम मेकिंग एन अटेम्प्ट, डोंट वरी, वी विल कम देयर. ओके. नाउ स्मॉल कंपनी बहुत पढ़ लिया. आई विल फील स्मॉल इफ यू डू इट अगेन. Provided that nothing in this clause shall apply to holding or a subsidiary company. क्यों? क्योंकि ये लोग by itself the structure only then will not allow them to get classified here. Second, a company registered under Section 8 or Special Act. Section 8 क्यों है? Section 8 company वो वाली company है जो charitable objects के लिए बनी है. मतलब उनका क्या है? दान देना. यार मैम मेरे को ये बता दो, क्या एक Section 8 company prohibition और restriction अगर है तो dividend का है तो correct है कि नहीं है? और दूसरी और कौन सी कंपनी है जो डिविडेंड नहीं दे सकती है? प्रोहिबिशन है. डिफॉल्टिंग कंपनी मतलब क्या? द कंपनी दैट हैज नॉट रीपेड द डिपॉजिट्स. अरे सर डिपॉजिट मतलब क्या? जो पैसा लिया है वो दिया नहीं वापस उन लोगों को. एज गुड एज इन शॉर्ट, मालिक क्या कर रहा है? अपने जेब भर रहा है थ्रू डिविडेंड. शेयर होल्डर्स को आप डिविडेंड नहीं दे सकते अगर आपने क्रेडिटर्स बैंकर्स को उनका पैसा नहीं दिया, मतलब डिपॉजिट होल्डर्स को डिपॉजिट नहीं दिया, इसलिए डिफॉल्टिंग कंपनी का थप्पा लग गया. जैसे वो थप्पा है या सेक्शन 8 का थप्पा है तो डिविडेंड नहीं दे सकते.
याद आता है ये क्वेश्चन भी था. आई ऑल वेरी क्लियर इन व्हाट वी आर डूइंग. ओके स्वेट इक्विटी देख लो. स्वेट इक्विटी पता है ना. हाँ मेहनत करो अदर देन कंसिडरेशन दे दो. मैम ठीक है ना. स्वेट इक्विटी में क्या पड़े मेहनत का मेहनत के बदले तुमको फल मिलेगा. इन शॉर्ट तुम मुझे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी दो एम्प्लॉइज और मेरे से क्या लो शेयर्स लो अभी आज. वेस्टिंग पीरियड नहीं है. एक हाथ दे एक हाथ ले. याद आता है एट अ कंसिडरेशन अदर देन कैश द कंसिडरेशन इन दिस कॉन्ट्रैक्ट विल बी द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट असाइनमेंट ऑफ द इंटेंजिबल राइट. Yes or no, and the consideration that you will receive, reciprocal promise. Remember, wo kya rahega? What is that, my friend? That is nothing but these shares. Sweat equity. Clear hai? Ek simple hai. HDFC AMC mein, the debt fund manager or the fund manager, debt fund manager, who I know personally, no names to be given, he has ESOP shares worth 50 crores. Stop. Sweat equity is another. Samajh rahe? So these are not stupid instruments. These are not stupid ways of distributing securities. Clear? Okay. Unlimited company and voting right. Samajh lenge? Pad liya yaar. Voting right matlab kya? Postal ballot. Zindabad. Haan? Matlab member of the company has a right to vote. Chalo. नेक्स्ट चैप्टर एम ओ एओए. इसमें आई एम जस्ट गोइंग टू सी दिस इज अ चैप्टर वेयर आई बिलीव योर रीडिंग इज डन सब्सटेंशियली. नाउ माय होल पॉइंट टू टेक दिस चैप्टर इज दोस क्वेश्चंस दैट विल बी आस्क्ड. क्लियर है? जैसे कि लिमिट्स 3A हाँ लाइसेंस. तो नाउ आई एम गोइंग टू गो सिलेक्टिव पेजेस पे वो कॉन्सेप्ट हम ऑब्जर्व करते जाएंगे बिकॉज अदर देन दैट आई बिलीव यू ऑल हैव अ फैंटास्टिक कंट्रोल ओवर द चैप्टर. चलेगा क्या? यू हैव डन दिस बिफोर ऑल्सो. वन सेकेंड. द फर्स्ट पेज इटसेल्फ प्रमोटर यू हैव बीन एबल टू एस्टैब्लिश व्हाट ऑल इज देयर इन इट. यस ऑर नो? वन सेकेंड. ओके. AID, prospectus, annual ritual control, merely acting in professional capacity, वो सब बता दिया है मैंने. Number of people, ठीक है, that is irrespective. जो procedure है वो नहीं पढ़ने वाले, incorporation और वो सब. If he is not convicted, guilty नहीं होना चाहिए, ठीक है, वो सब idea है हमें. DIN, SIN, याद आता है क्या? Director identification number, corporate identification number, furnishing, गलत information दिया तो आप किधर जाओगे? Section 447. पनिशमेंट फॉर फ्रॉड के नीचे. याद आता है क्या? सबका एक ही है. 447 में जाके दरवाजा खुला और उधर जाओ. है ना? 447 इज अ कॉमन उनका गोल ही है. क्लियर है क्या? उसके बाद रिमेंबर आफ्टर इनकॉर्पोरेशन सप्रेसिंग ऑफ फैक्ट्स नहीं होना चाहिए फर्स्ट डायरेक्टर्स. ठीक है. ओके. ऑर्डर ऑफ द ट्राइब्यूनल याद आता है? पांच सच ऑर्डर एज इट डीम्स फिट. लाइबिलिटी अनलिमिटेड होगा. रिमूवल फ्रॉम द रजिस्टर वाइंडिंग अप. अरे मैंने बताया तब बंद करना पड़ेगा. कट भी हो सकता है नाम. क्लियर है? वन सेकेंड. लेट अस गो टू समथिंग सब्सटेंशियल जहाँ पे क्वेश्चन आते हैं. ओके गुड. ओपीसी पढ़ लिया? 1% कंपनी. अरे वो छोटी कंपनी जो एक मेंबर चालू कर सकता है और एक नॉमिनी होना चाहिए. क्लियर है यहाँ तक? टिक मार्क करूँ? अब मेरे को बताओ ये जो कन्वर्जन का पॉइंट है कि ओपीसी को कन्वर्ट करना है. सो कैन वी कन्वर्ट एन ओपीसी इनटू अ सेक्शन 8 कंपनी? नहीं. याद आता है क्या? फिर वो इन्वेस्टमेंट वाला भी कंपनी एनबीएफआई एनबीएफसी वाला भी नहीं कन्वर्ट कर सकते. और दूसरा क्या बोला है? कन्वर्ट करना है तो 2 साल के नीचे कम कम करो 50 लाख पेड अप शेयर कैपिटल. या फिर क्या लिखा है? तो ये और कंडीशन है. हाँ स्मॉल कंपनी का एंड है और ये और है. कन्वर्जन के लिए क्यों करेंगे एंड? करने की जरूरत नहीं. कन्वर्जन के लिए एंड मत करो. एक भी ना तो बड़ा ही हो जा रहा है ना. वो अब फिर आ रहा है. तमाम क्या बात कर रहे हैं? जो लिमिट्स रहेंगे पेड अप शेयर कैपिटल 50 लाख टर्नओवर 2 करोड़. ये जो दोनों लिमिट्स है ना सर,
ये दोनों लिमिट्स पे आपको कैसे कंट्रोल रखना है। स्मॉल कंपनी में एंड था 50 लाख पेड अप शेयर, 2 करोड़ टर्नओवर, वो एक क्लासिफिकेशन है कंपनी का, थप्पा लग रहा है। अब ये क्या है प्रोविजन, एक से कंपनी आप दूसरे बन रहे हो, एक डब्बे से दूसरे डब्बे में जा रहे हो। स्मॉल है लिमिट मतलब ओपीसी कंपनी है, छोटा है, एक आदमी चला रहा है, अब बड़ा होने जा रहा है, तो इनमें से टर्नओवर हालांकि ज्यादा हो या पेड अप शेयर कैपिटल, बड़ा ही बन रहा है ना, तो और रख दो, दोनों रखेंगे तो सपोज पेड अप शेयर कैपिटल 60 लाख से, उनका टर्नओवर 1 लाख 1 करोड़ 99 लाख से लटक गया, वो छलांग नहीं मार पा रहा है, अब और रखेंगे तो फीलिंग अच्छा आता है। क्लियर है क्या, बिल्ड हो रहा है लॉजिक कि दोनों लिमिट्स में फॉर अ कन्वर्जन ऑफ एन ओपीसी, ये दोनों में और वाला है और स्मॉल कंपनी में एंड है, जिंदगी में नहीं भूलेंगे अभी। क्लियर है, और हालांकि एग्जाम के बाद भूलो क्योंकि ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फॉर्मेशन ऑफ कंपनीज विद चैरिटेबल ऑब्जेक्ट सेक्शन 8, ये इतने दफे बोल लिया है मैंने, क्लियर है। अब इसको लाइसेंस देता है केंद्रीय सरकार। अब क्वेश्चन देखा था, रमा फुल सा करवट बदल रही है, हाथ फैला रही है, कंफर्टेबल हो रहे हैं आप, बढ़िया। चलो चलो कम बैक, सेक्शन 8 क्या है, रेवोकेशन ऑफ लाइसेंस। एक मिनट, चिराग फालतू जो ऐसी थी वो उसको लिमिटेड लगाएगा या प्राइवेट लिमिटेड लगाएगा, ये शब्द लगाएगा सेक्शन 8 नहीं लगाएगा, तो चिराग फालतू फुल स्टॉप टिक मार्क। ये बोलता है वी आर गोइंग टू डू डोनेशन फॉर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन और हंस मेरे पे हंस, और ओल्ड एज लोगों के लिए घर बनाएंगे, तुम लोगों ने चंदा दिया और मैंने डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया, किसको, मेरी मम्मी को, शेयर होल्डर, नहीं कर सकते टिक। सेकेंड, मैं वो ऐसे काम कर रहा हूँ विच आर प्री जुडिशियल टू पब्लिक इंटरेस्ट, मैंने मेरे लिए घर बांध दिया और मेरे घर के सब जो है बूढ़े नाना नानी दादा उनके लिए रखता हूँ, ओल्ड एज के लिए कर रहा था, बट मैं तुम्हारे नहीं ला रहा हूँ, मैं मेरे वाले ही रखूंगा। प्री जुडिशियल टू पब्लिक इंटरेस्ट, दिस इज नॉट द पर्पस और इन फर्दरेंस ऑफ द ऑब्जेक्टिव्स फॉर विच सेक्शन 8 कंपनी वाज फॉर्म्ड, एंड देयरफॉर द सेंट्रल गवर्नमेंट हैज टू रिवोक द लाइसेंस। इफ इट हैज टू रिवोक द लाइसेंस इट विल सी, लेट अस डू वन थिंग, लेट अस सर्च फॉर अनदर चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन, एंड तभी उनको मिलता है आयुष गुड होम आफ्टर रिटायरमेंट, एक चैरिटेबल इंस्टीट्यूट है, लिमिटेड प्राइवेट लिमिटेड नहीं लगा सकते। नाउ ये निवारा पता है क्या, हाँ ओके सौरभ निवारा है। नाउ दिव्य से चिराग फालतू को उखाड़ के फेंक दो, इसके सारे एसेट्स, इसके सारे जो भी है नेटवर्थ, इसको अमेलगमेट कर दो, इसमें ऐसी वाली सिमिलर कंपनी में जिसकी औकात है, जिसकी ऑब्जेक्ट है अच्छे है, वो लोग शिद्दत से काम करना चाह रहे हैं, इन फर्दरेंस ऑफ द ऑब्जेक्टिव फॉर विच दैट सेक्शन 8 कंपनी हैज बीन फॉर्म्ड। क्लियर, दिस अमेलगमेशन ऑर्डर शैल बी गिवन बाय द ट्राइब्यूनल, ट्राइब्यूनल बोले तो कौन, NCLT, नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल, महाराष्ट्र का बॉम्बे में है, टिक मार्क, टाटा कम्युनिकेशन के बिल्डिंग में। दूसरा, इफ यू गो प्रैक्टिकली, वंस दिस अमेलगमेशन हैज बीन डन, यू हैव टू स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग दैट देयर इज अ सेंस, इफ दिस अमेलगमेशन के बाद और दे नहीं कर पा रहे और आपको मालूम है ऐसा नहीं कर सकते, किसी और के साथ अमेलगमेट नहीं कर पा रहे, निवारा जैसा कोई नहीं मिल रहा है, तो अनदर ओल्ड एज होम वाले चैरिटेबल इंस्टीट्यूट नहीं मिल रहे, वी हैव टू वाइंड इट अप, डिस्पोज ऑफ द एसेट्स, पे ऑफ द लाइबिलिटीज, वाइंड इट अप, यस और नो, करेक्ट। एंड व्हाट इज द लास्ट थिंग दैट वी स्टडीड, द नेम चेंज, इट विल हैव टू कन्वर्ट, वंस इट हैज कन्वर्ट इट हैज टू पुट इन लिमिटेड और प्राइवेट लिमिटेड, यस और नो। So amalgamation, winding up is there, similar objects, winding up dissolution है, amalgamation है, company central government order देगा, yes, tribunal लिखा है मैंने, yes, और अगर winding up है तो कहाँ जाएगा ये पैसा, यार winding up कर रहे हैं, तो insolvency bankruptcy code 2016 के नीचे, यार ये क्या ऐसा code है, ये ऐसा कानून है, IBC बोलते हैं insolvency bankruptcy code, इट इज स्पेसिफिकली ड्राफ्टेड फॉर वाइंडिंग अप ऑफ कंपनी, क्योंकि ये लोग नीलाम करो, ये लोग सब बदनाम कंपनी से नीलाम करके इनका पैसा करो, कमाओ इनमें से कन्वर्ट करके। व्हेन दैट सॉर्ट ऑफ अ फीलिंग अराइजेस, इट इज इन अ सेक्शन 8 कंपनी, जब आप बंद करो तो ऐसा ही हो रहा है ना, यू आर वाइंडिंग इट अप, यू आर डिसोल्यूशन कर रहे, खत्म कर रहे हो उस कंपनी को, लिक्विडेट कर रहे, लैंग्वेज पे कंट्रोल आ रहा है, लिक्विडेट, वाइंडिंग अप, डिसोल्यूशन थ्रू IBC, वेयर द मनी शैल गो टू इंसॉल्वेंसी बैंकरप्सी फंड, 2016 वाले कानून में जो बना है। क्लियर है, टिक मार्क, ओके।
पनिशमेंट देखो यार वापस 447 और उसके अंदर कुछ है, अपन पनिशमेंट पे इतना इंपॉर्टेंस देना मत, पागल हो जाएंगे। आई थिंक नाउ यू हैव अंडरस्टूड कि इतना पनिशमेंट देखा है कि इट इज अ पनिशमेंट टू रीड द पनिशमेंट्स। हां ऑनेस्टली आई डू, इट इज एब्सोल्युटली अनोइंग। डब्बा देख लो, कन्वर्ट वाइंडिंग अप अमलगमेट, क्लियर है? एक्सेप्शन मैंने बहुत दफे पूछा हुआ है क्योंकि तीन पॉइंट है, अदरवाइज नन ऑफ देम मेक सेंस। रमा ड्रॉप ड्रॉप एवरीथिंग, इट्स अ संडे। Now see, what are the exceptions to the Section 8? The exceptions to Section 8 are three. Eight to yaar NRC, Nomination Remuneration Committee, nahi. SRC, stakeholders ya shareholders ka jo remuneration, unka jo relationship, remuneration kya bol raha hu, relationship committee, ye bhi nahi rahenge. Clear day notice, 21 din ka jo notice hai, wo nahi dena hai, kitne din mein chalega? अरे 21 दिन का नोटिस नहीं देना है, 14 दिन में चलेगा, क्लियर है? और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को मत बुलाओ, छोटा ही है ना यार, चलेगा उनको मत बैठाओ। याद है आपने एग्जांपल दिया था किरण मजूमदार शो, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ऑफ बायोकॉन, चेयरमैन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर इन इंफोसिस, टिक मार्क, थोड़ा प्रैक्टिकल कंट्रोल रखो यार। इफेक्ट ऑफ रजिस्ट्रेशन, अच्छा इसको ऐसा करो, देयर इज नथिंग मच इन इट दैट वी हैव स्टडीड ऑल ऑफ दिस, सो आई डोंट बिलीव दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम पर से। क्लैरिटी है क्या? ओके वन सेकेंड बॉय, नेम क्लॉज, ये क्लॉज, वो क्लॉज, कम टू दिस, अप्लाइंग फॉर द नेम, रिजर्वेशन ऑफ द नेम, याद आते हैं क्या? अरे याद आ रहा है क्या? कैंसिलेशन ऑफ द नेम, अमेजोन का बताया था मैंने, अगर आप कोई कानून में आप कोई नाम ऐसा फिक्स करो और उसको जानबूझ के आप डोमेन ब्लॉक कर रहे हो, मैंने जानबूझ के अमेजोन का बिग बिलियन डे कंपनी रजिस्टर कर दिया, प्राइवेट लिमिटेड, बिग बिलियन डे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, मैं अमेजोन को तकलीफ देने के लिए रजिस्टर किया, अंदर एक ऑपरेशन नहीं है, स्टार्टिंग से बोलता हूँ भाई डॉर्मेंट, क्लियर है? तो ये कैसा कंपनी है स्टार्टिंग से डॉर्मेंट? यू हैव डन दिस टू अननेसेसरी ब्लॉक अमेजोन फ्रॉम रजिस्टरिंग सच अ कंपनी, देयरफॉर द पेनल्टी हैज टू कम, दे विल स्ट्राइक इट आउट, SOW, वाइंडिंग अप, स्ट्राइक ऑफ द नेम, वाइंडिंग अप, याद आता है क्या? ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन करेंगे, चेंज द नेम करो, टिक मार्क करूँ क्या? सी दिस हैज टू कम अंडर द टॉपिक वेयर वी आर डूइंग मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के नीचे, वी ट्राइंग टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द कैंसिलेशन ऑफ नेम के प्रोविजन। इफ यू लुक एट द नेम क्लॉज, दिस इज द प्लेस वेयर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, हालांकि इंस्टीट्यूट ने कभी पूछा नहीं है, सो दिस इज अ वेरी न्यू ओपन एरिया, थ्री पॉइंट्स, बुलेट पॉइंट्स, रैंडम क्वेश्चंस कैन बी फॉर्म, एब्सोल्युटली नो लॉजिक टू फ्यूचर लाइफ, but this can be asked, yes or no, so this is where you have to be careful as a student, take the marks, get out, vomit your answer and come out, no problem, domicile, theek hai, whatever, whatever, we've done doctrine of ultra vires, have I taught you all this, it is that particular law in which if you go above, over and above what has been mentioned in the base document, whatever has been done is void, even if sare shareholder aake bolte bhaiya ye correct hai, बोलना यूनानिमस भी ले लो कंसेंट कि हमारा ये जो हमने किया है वो सही है, डायरेक्टर्स को बोला तो भी वो अलाउ नहीं होगा। सो एन एक्ट विच इज अल्ट्रा वायस, विच इज बियॉन्ड द बेसिक फंक्शंस एंड पावर्स ऑफ द मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, उसमें लिखे हुए ऑब्जेक्ट क्लॉज से आगे है, अगर मैंने बनाया चिराग एग्रीकल्चर प्राइवेट लिमिटेड और उसमें मैं क्या बना रहा हूँ, एक्सप्लोजिव, ये कैसा एग्रीकल्चर है सर? ऑब्जेक्ट में लिखा था बैम्बू लगाएंगे, इधर तो बॉम्ब बना रहे। Please try and understand. Stupid example, clarity of thought. We've done that in an Ashbury railway. So please try and understand. It is upon such a arrangement in which we are going beyond the, what the basic scope, basic objective, basic understanding of the memorandum of association that cannot be allowed. And if that cannot be allowed, what happens? Any other act beyond such a radius, beyond such a perimeter, beyond such a object clause, is void. Is it void ab initio? Yes. Is it voidable? No. It is void. Clarity aa raha hai? Thought? Tick mark? Okay. Cannot ratify whatever whatever. But halaki abhi kya hua hai? Aapne agar MOA ko change kar diya, so then you can do this. Clear hai? Okay. Mera favorite entrenchment. Yes or no? Entrenchment.
the entrenchment provision that has been now come into the whole understanding of articles of association. Entrenchment matlab kya? Kisi cheez ko touch karna difficult hai. Kisi cheez ko वहां का उसको मोल्ड करना जैसे लिखा है उसको बदलाव लाना मुश्किल है. कहने का मतलब इफ अ पर्टिकुलर कंपनी इज देयर इन विच आई एम अ डायरेक्टर और मुझे मालूम है मेरे स्टूडेंट्स ही मेरे को बैक स्टेप करने वाले और मेरी कंपनी टेक ओवर करेंगे. अगर मेरे पास 50% शेयर होल्डिंग है या 49 है और मार्केट में 51 है और तुम लोग वो 51 लेंगे तो चिराग सर को बोलेंगे गेट आउट और मुझे निकलना पड़ेगा. देयरफॉर आई से इन द आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में ये पॉइंट लिखता हूँ. इन द इवेंट हिंदी में पहले आर्टिकल एसोसिएशन में ये लिखूंगा कि अगर चिराग जो अभी शेयर होल्डर है और इस शेयर होल्डर के नाते इस कंपनी में वो एक डायरेक्टर भी है, डायरेक्टर होने के बावजूद वो आज एक टीचर है और ये लाइफ टाइम के लिए डायरेक्टर होना चाहिए, या फिर मैं ऐसे बोलता हूँ चिराग को डायरेक्टरशिप निकालने के लिए या उसको एज ए डायरेक्टर निकालने के लिए 75% की वोटिंग नहीं चलेगी, 90%+ की वोटिंग लगेगी. तो मैंने अपने आप को सेव करने के लिए मैंने क्या बोला, कल अगर मुझे निकालना है किसी को तो उसको 75% वाले लोग अग्री करे तो नहीं चलेगा, 90% के लोग अग्री करने चाहिए. दिस प्रोविजन in the article of association now gives me safety. This provision in the article of association, agar aapko change karna hai, you want to dilute it from 90%, agar aap log ke paas shareholding aa gayi kal uth ke aur aap vote pass kar rahe ho aur aapka sirf 80% pass hota hai aur aap bolte ho to remove Chirag, 80% of the shareholders have agreed, तो आप रिमूव नहीं कर सकते बिकॉज ये आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन का क्लॉज मैंने ऐसा ड्राफ्ट किया था, मेरे को मालूम है कि मेरे स्टूडेंट मेरे को बैक स्टेप करेंगे और मुझे निकाल देंगे. इसलिए आई मेड द बेंचमार्क, द कैपेसिटी टू टच द पॉइंट वेयर आई विल बी रिमूव एट अ हायर पेडेस्टल, एट अ हायर लेवल ऑफ 90%. दिस इज एंट्रेंचमेंट, दिस इज अ गिफ्ट ऑफ द न्यू लॉ. इफ एनीवन और एनी क्वेश्चन शुड बी आस्क्ड, इट इज फ्रॉम दिस बिकॉज दिस इज प्योर इंटरप्रिटेशन. This is pure law. This is how the craft of drafting is seen. This is what the law is today. हमको ये नहीं पढ़ना है 50 लाख और 2 करोड़ ये पूरा दिन करना है क्या, नहीं, ये लॉ है, ये बताएगा आप लोगों को किस तरीके से एंट्रेंचमेंट समझता है. क्लियर है, एक बार देखेंगे वर्ड टू वर्ड. मैंने ये बताया एंट्रेंचमेंट इज अ फर्मली एस्टेब्लिश्ड और डिफिकल्ट टू चेंज और अनलाइकली टू बी चेंज्ड ऐसा कोई क्लॉज है. Look at the language. It is difficult to change the clause. It is unlikely to change the clause. It is very safety wala clause. Feeling aa raha hai? Second, entrenchment means something that is more protective. It cannot be eradicated. It cannot be changed. It cannot be manipulated. Language pe dekh rahe ho? Ye words aapko likhne hain. Ye words aapko feel karana hai example. Now, the articles may contain provision for entrenchment to the effect that specified provisions of the article. कौन सा specified provision? चिराग को removal वाला provision. Correct है? May be altered only if conditions or procedures as that are more restrictive than those applicable in the case of a special resolution are met or complied. Special resolution मतलब कितना 75. मैंने क्या बोला था? मुझे अगर उखाड़ के फेंकना है तो मुझे 90% का वोट करो. तुमने 80 लेके आए, स्पेशल रेजोल्यूशन तो पास हो जाता है, तो मेरे को तुम निकाल नहीं सकते. फीलिंग आ रहा है अगेन अगेन एंड अगेन एंड टेलिंग. एग्जाम में रायता बना के मत आना इसका. हाँ, मैं तो कुछ अलग ही बना के आ जाएंगे, तुम्हारा एंट्रेंचमेंट होएगा. हाँ, एक्चुअली एंट्रेंचमेंट है, रिट्रेंचमेंट हो. प्लीज बी वेरी केयरफुल. मैनर ऑफ इंक्लूजन ऑफ द एंट्रेंचमेंट प्रोविजन, द प्रोविजन फॉर एंट्रेंचमेंट शैल बी ओनली बी मेड आइदर ऑन फॉर्मेशन ऑफ अ कंपनी, स्टार्टिंग से एओए में ये डाल ही दो चिराग ने शिफ्ट, या फिर मुझे तुम्हारा सबका ट्रू कलर दिखने लगा तो मैं एओए को अमेंड किया, और बाय एन अमेंडमेंट टू द आर्टिकल्स व्हेन इट इज अग्रीड बाय ऑल मेंबर्स, क्योंकि सबको अग्री करना पड़ेगा ना. चिराग थोड़ी ना स्टार्टिंग में बोलते थे अरे स्टार्टिंग में 75 था, अब मेरे को 90 करना है. 75 to 90 लाने के लिए सबको रजामंदी देनी पड़ेगी. 75 to 90 लाने के लिए थोड़े लोग हाँ बोले और बाकी के ना बोले तो मैं नहीं ला सकता हूँ.
मैं अपना पैर और फुटिंग नहीं स्ट्रांग कर सकता मेरा फाउंडेशन, समझ रहे हैं? और डेवलप हो रहा है ये? हाँ हाँ मत करो, देखो भी, हाँ समझ रहे हैं ना? एंड बाय स्पेशल रेजोल्यूशन इन केस ऑफ अ पब्लिक, जम रहा है प्राइवेट में ऑल स्पेशल रेजोल्यूशन, कहने का मतलब क्या, इट हैज टू बी अ यूनैनिमस डिसीजन। अब वो एग्जांपल है, क्या हुआ, बंद करना है? नहीं नहीं ओके, एनीवेज समर इज हियर, तो गर्मी तो होने ही वाला है, नहीं चाहिए? नहीं नहीं मेरे मुंह पे मत कर, डायरेक्ट सामने, कोई दिक्कत नहीं, चलो पढ़ो पढ़ो पढ़ो, प्लीज प्लीज। आई थिंक इट्स एट वन ओनली द फैन, इट्स ऑन थ्री, अरे भाई एक तो डॉक्ट्रिन ऑफ इंडोर मैनेजमेंट, यस और नो, व्हाट इज डॉक्ट्रिन ऑफ इंडोर मैनेजमेंट? यार एक कंपनी को ना अपना अंदर का कचरा खुद को देना देखना पड़ेगा, करेक्ट है, और वो बाहर वाला आदमी वो क्या रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा? आयुष ने कंपनी बनाई, आयुष ने कंपनी बनाते समय ये ध्यान में रखा कि कंपनी को अगर 2 करोड़ से ऊपर का पैसा बोरो करना है तो उसको सारे शेयर होल्डर्स का परमिशन लगता है, क्लियर है? अब मेरे पास आया और मैंने 3 करोड़ दे दिया उसको, मैनेजिंग डायरेक्टर है, और मगर मैंने ये नहीं चेक किया कि उसके सारे शेयर होल्डर ने परमिशन दिया है कि नहीं उसको, ठीक है मैंने दे दिया, कल उठ के शेयर होल्डर बोलते तो हमारी परमिशन के बिना आयुष ने लिया है, भूल जाओ पैसा नहीं देंगे, बोला पागल, वो रेजोल्यूशन तो तुमने पास किया ना शेयर होल्डर, जहाँ पे आयुष मैनेजिंग डायरेक्टर है और उसको अथॉरिटी दिया है बोरोइंग का, तो तुम मेरे को क्या बोलते नहीं है, और तुम्हारा इंटरनल प्रोटोकॉल है वो मैं क्यों चेक करूँ, तुम्हारा इंटरनल परमिशन है मैं क्यों चेक करूँ, तुम्हारा इंटरनल सैंक्शन लेना है, तुम्हारे अंडर के इंटरनल डिसीजन मेकिंग बराबर नहीं है तो मैं नहीं चेक करता हूँ, सैंक्शन परमिशन डिसीजन मेकिंग ऑल ऑफ दीज हैव टू बी डन इंटरनली, मैं अपना 3 करोड़ वसूल करूँगा और कानून भी यही बोलता है, मगर उसकी शेयर होल्डर थी मेरी मम्मी थी और मुझे शाम को खाना देते समय बता दी यार आयुष को हमने बोला है 2 करोड़ के ऊपर चाहिए तो सबका परमिशन लगेगा, अब ये नॉलेज मेरे कान तक पहुंची मगर तो भी ये इरेगुलरिटी, ये नॉलेज को मैंने एक्ट नहीं किया, देन इन दैट केस लॉ इज नॉट गोइंग टू फेवर मी बिकॉज आई हैव एक्सप्लॉइटेड इट, आई हैड द नॉलेज ऑफ द इरेगुलरिटी व्हिच वाज इंटरनल, दिस इज एन एक्सेप्शन ऑफ डॉक्ट्रिन ऑफ इंडोर मैनेजमेंट, द नॉलेज दैट आई नो सच अ थिंग दैट आयुष asking or borrowing 3 crore is over and above the internal authorized limit of 2 crores. Therefore, this is an irregularity. This knowledge that he cannot do it, I know, so I cannot claim 3 crore to. Halaki main 2 crore tak mang sakta hu. Aisa nahi ki 3 ka 3 nahi mang sakta. 2 tak to mang sakta hu. Jee par hai. Nahi to ye ho jayega usko unjust enrichment ho jayega. Kaise chalega? Law of equity must follow, no? Or forgery. Clear hai 3 exceptions. पढ़ा हुआ है, नेग्लिजेंस, नेग्लिजेंस नहीं होता है, इनरेगुलरिटी नहीं, नॉलेज नहीं, फॉर्जरी नहीं, टिक मार्क करूँ इसको, एक्ट टू ओवरराइड मेमोरेंडम एंड आर्टिकल सेव एज अदरवाइज प्रोवाइड, याद आता है क्या कि एक कानून प्रिवेल करेगा, कौन सा कानून प्रिवेल करेगा, मेमोरेंडम प्रे कंपनीज एक्ट 2013, क्योंकि वो बना रहे हैं ना MOA में, मगर ऐसा जहाँ पे लिखा हुआ है क्लियरली MOA में कि द इवेंट ऑफ सच सच एक्टिविटीज द एक्ट द मेमोरेंडम ऑफ द एसोसिएशन विल प्रिवेल ओवर द एक्ट, और ऐसा काम जो कर रहे हैं इट इज नॉट अल्ट्रा वायस इट इज नॉट वॉइड, तो MOA AOA का ऊपर दर्जा आएगा, क्लियर है ना, बता दिए ना ये कैसे रीड करना है इस कानून को, इट शैल बी वॉइड, देखो द If a particular provision in law is saying that you can go only on the straight road, but MOA is saying you can take a circular road, same destination bhi ja raha hai, you have to take the straight road. MOA cannot say otherwise. Clear hai kya? It shall be void. But save as otherwise provided matlab kya? If any other part of the act says that MOA can prevail over the act, तो चलेगा। याद है हमने इस पे discuss किया, it has to be a provision of the act, save as otherwise provided in the act पढ़ा था रामा। We had emphasized it is the word act, मतलब कानून ही कानून को काट सकता है। अब समझ रहे हैं, in short,
लोहा लोहे को काटेगा ना, तो वही है। मेरे हिंदी मुहावरे इतने बेकार हो गए तुमको पढ़ाते पढ़ाते। पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं, क्या चल रहा है, बट समझ रहे हैं ना, हालांकि मेरे को चलेगा। हाँ, सेव एज अदरवाइज प्रोवाइडेड इन एक्ट, तो एक पर्टिकुलर कानून है जो बोलता है कि एमओए एओ में जो लिखा है वो प्रिवेल करेगा ओवर द एक्ट, और ऐसा एक कानून बता रहा है, देन ओनली दैट वो पॉइंट के लिए एमओए मार सकता है बाजी ओवर द कानून, अदरवाइज कानून बाप एमओए बेटा। क्लियर है? हाँ, हार्ड हिटिंग कर रहा हूँ इसके लिए। हाँ, लॉजिक बनेगा। आई बिलीव जस्ट डायरेक्टली वो चार्ट है, याद है क्या अपने को? रजिस्टर्ड ऑफिस, वो याद आता है रजिस्टर्ड ऑफिस ऑफ अ कंपनी वाला चार्ट, विद इन अ सिटी, वो चार अभी बहुत दफे पढ़ा है। ध्यान से एक बार रिवाइज करते हैं उसको, ठीक है? एक 2 मिनट का ब्रेक ले रहा हूँ, माई थ्रोट इज हर्टिंग, 2 मिनट ब्रेक लेते हैं, विल स्टार्ट अगेन।�